ये है डेल का 5000 सीरीज लैपटॉप। इसमें बीप साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। अपने इसको ऑन करके देखते हैं क्या कहता है। ये बीप साउंड दे रहा है। जहाँ तक इसकी साउंड की बीप साउंड की प्रॉब्लम है, ये रैम की वजह से के चांसेस ज़्यादा है। तो अपने इसको खोल के रैम साफ करके दोबारा लगा के देखते हैं। बंद हो गया, इसको खोलते हैं। इसमें 2 रैम लगी हुई हैं, ये अब इनको साफ़ करते हैं। साफ़ करके लगा के चेक करके देखते हैं क्या कहता है। इसको आप इरेजर से भी साफ़ कर सकते हो, और अगर आपके पास थिनर पड़ा है तो थिनर से भी साफ़ कर सकते हो। जैसे मेरे पास इरेजर पड़ा है तो मैं इरेजर से इसको साफ़ करते हैं। अब इसको लगाते हैं और लगा के इसको चेक करते हैं क्या कहता है। ये इसमें रैम प्रॉब्लम थी, ये डिस्प्ले आ गई, इसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई।